कोई आड़ा फटेगा तो काट डालूंगा। कल्टी मार ले। नहीं मारा तो अबे फटे हुए दूध की खीर काय को इतना फड़फड़ा रहा है। अपना बापू स्वर्ग में राउंड क्या मारने गया, तेरे छोकरे लोग अपने एरिया में बहुत घुस रहे, तकलीफ हो जाएंगी तेरे को। भैया अगर तुम इतने नामचीन खूनी हो तो मारी का खून काहे नहीं कर पाए? यही था वो मारी। आज तो तुम गया बेटा। कभी भी किसी का हुलिया देख के उसकी औकात का अंदाजा नहीं लगाने का, क्योंकि ऐसा आदमी बहुत खतरनाक होता है, हुलिया ही बदल डालता है। कल से अगर तू और तेरा छोकरा शहर में दिखाई दिए तो मैं बिल्कुल भी दया माया नहीं दिखाऊंगा। अपन तेरी इतनी धुलाई करेगा कि तेरी पूरी बॉडी फ्रैक्चर हो जाएगी। क्या कोई डर रहा है? इलाका अपन का, कानून अपन का, काट डालेगा।